फ्रेंड्स, आई एम डॉक्टर गीतांजलि। आज हम बात करेंगे कि हमें हिचकी क्यों आती है या फिर हिकअप्स क्यों आते हैं। बहुत लोग पूछते हैं कि हिचकी आने का कुछ साइंटिफिक रीज़न होता भी है या फिर जो पुराने लोग कहते हैं कि पानी पी लो हिचकी रुक जाएगी, या फिर हमें कोई याद कर रहा होगा, या फिर हमने किसी का कुछ चुराया होगा उसकी वजह से हिचकी आना। हम साइंटिफिकली ये बात नहीं मान सकते, बट ठीक है, पुराने लोगों ने कहा है तो इस बात को निराधार भी नहीं बताया जा सकता। हिचकी आने का साइंटिफिक रीज़न ये होता है कि हमारा जो चेस्ट होता है और हमारा जो स्टमक होता है उसके बीच में एक चीज़ होती है, डायफ्राम। डायफ्राम का रोल होता है, जब भी हम सांस खींचते हैं, अंदर हमारे फेफड़े भरते हैं, तो ये डायफ्राम नीचे की तरफ मूव करता है और हमारा पेट को नीचे की तरफ प्रेशर डालता है। जब हम सांस छोड़ते हैं तो ये डायफ्राम ऊपर की तरफ मूव करता है और हम सांस छोड़ पाते हैं। डायफ्राम इंश्योर करता है कि जब भी हम सांस लें या छोड़ें तो जो मूवमेंट है उसमें साउंड प्रोड्यूस ना हो, यानी कि सांस लेने और छोड़ने के बीच में जो ध्वनि पैदा होती है उसको रोकने के लिए डायफ्राम अपना काम करता है। पर कभी कभी ऐसा होता है कि हमने कुछ ऐसा खाना खा लिया होता है जिसकी वजह से एसिडिटी होती है या फिर हमें गैस बनती है। उस केस में ये जो डायफ्राम होता है ये सिकुड़ जाता है। जब डायफ्राम सिकुड़ जाता है तो उसकी वजह से डेफिनेटली उसके मूवमेंट पर भी असर पड़ता है, और हम जब सांस लेते हैं तो एक साउंड प्रोड्यूस होती है जिसको हम हिचकी बोलते हैं। पानी पीने से, ठंडा पानी पी लेने से या फिर कुछ ऐसा डरावना देख लेने से क्या होता है कि इसके जो डायफ्राम की जो उत्तेजना होती है वो कम हो जाती है। जैसे हम इसको पानी पीते हैं तो उसकी जो सिकुड़न होती है वो थोड़ी खुल जाती है, उसकी उत्तेजना कम हो जाती है, तो उसकी वजह से हिचकी रुक जाती है। पेट में किसी हिस्से में या फिर उसके आसपास, डायफ्राम के आसपास के किसी हिस्से में ट्यूमर हो जाना या फिर कुछ ऐसी जैसे हमने अल्कोहल कंज्यूम कर लिया, उन सब केसेस में भी हिचकी आने का मेन रीज़न यही होता है कि डायफ्राम जो होता है वो सिकुड़ जाता है। तो फ्रेंड्स, आपको साइंटिफिक रीज़न समझ में आ गया कि हिचकी क्यों आती है। तो अगर आपको हिचकी 5 से 10 मिनट तक कंटिन्यूअस बनी रहे या फिर उससे ज़्यादा समय तक हिचकी आती रहे तो तुरंत अपने डॉक्टर को कंसल्ट करें, इसको नॉर्मल ना लें। थैंक यू।